लक फ्रेंड्स, ये देखें हमने जाना था आज रामा झील, तो पुल आज उस पर कोई वर्क हो रहा है तो जीपें भी नहीं जा रही। बड़ी परेशानी बन गई इतनी दूर आके, तकरीबन 700-750 किलोमीटर सफ़र करके। और ये देखें रामा झील आज हम नहीं जा सके। ये रास्ता सीधा जाता है, ये पुल आज देखें टूटी हुई है, इस पर अभी मरम्मत होगा तो जीपें भी नहीं जा रही। बड़ी परेशानी बन गई है, सिर्फ बाइक जा सकती है और बाइक हमारे पास है नहीं है। तो ये बहुत लंबा और पीछे भी बहुत गंदा रास्ता करके हम यहाँ तक पहुँचे हैं, लेकिन बैड लक रामा झील हम नहीं देख सके। तो चलें, ज़िंदगी रही तो फिर कभी चक्कर लगाएंगे। इस पुल की वजह से आज हम रह गए।